हाँ जी, तो हमारे सामने है पैनासोनिक का ब्लोअर और इसका जो लेवल है वो ठीक नहीं है, ये देख सकते हैं। तो ये जैसे और वाइब्रेटिंग करता है, एसी को ऑन करते हैं, एसी वाइब्रेटिंग करता है। बस जो ठीक। इसका लेवल है ये ठीक नहीं है। आप समझ रहे होंगे इसका बुश ख़राब है, लेकिन इसका قول बुश बिल्कुल 120 ही ठीक है। ये इसका ये 120 लोहे की ये जो लुप लगी हुई है छोटी-सी, ये लोहे की जो इसकी बनी हुई है ब्लोअर के अंदर से जो लगी हुई है, इसका मसला है। तो जैसे एसी को ऑन करते थे तो एसी जो है ना वाइब्रेट करने लग जाता था। अभी जो हमने ये नया ब्लोअर लिया है, अभी जाके इसको वापस लगाएँगे और आपको एसी चला के दिखाएँगे कि उसमें बिल्कुल साउंड ख़त्म हो चुका है और कोई वाइब्रेटिंग की आवाज़ नहीं है। तो कभी भी आपका मसला होता है इस तरह से, ये देख सकते हैं ये ब्लोअर है, तो मोटर ख़राब नहीं होती। मैंने जब इसको खोला तो इसका ब्लोअर ही मसला था।